हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ है अभिषेक जी। जी सर, बताइए आपको क्या प्रॉब्लम थी? मुझे मेनली गर्दन में इधर ये प्रॉब्लम थी, पेन था। हाँ। शोल्डर ऊपर था। हाँ। स्पाइन में कर्व था। ओके, कब से थी ये परेशानी? जो गर्दन में दर्द है ये 1.5 साल से, और जो शोल्डर ऊपर है ये करीबन इसको 8-10 साल हो गए। अच्छा, 8-10 साल से परेशानी थी। ठीक है, तो इसके लिए आपने क्या ट्रीटमेंट कराया यहाँ आने से पहले? आने के पहले मुझे एक बार जब गर्दन में दर्द हुआ था तो मैंने फिजियोथेरेपी का लिया था, तो एक टेम्पररी उससे रिलीफ हो गया था, बट वो जो टाइटनेस थी वो टाइटनेस गर्दन में बनी हुई थी। ठीक है, और अभी कैसा है आपका, कैसा बोलते हैं ट्रीटमेंट में आपको कैसा रिलीफ रहा है, और पॉस्चर में आपका कैसा रहा? यूँ अभी आजकल स्पाइन में खैर मजबूती और एक वो फील आता है। शोल्डर में भी अभी पेन जो था वो पेन कैसा है आपका? पेन कम हुआ है, जो जकड़न थी वो भी कम हुई है, और जो कंधे की जो स्वेलिंग थी वो भी 30-40% के आसपास कम हुई है। ठीक है, यहाँ पे कैसा लगा ट्रीटमेंट यहाँ पर आपको? ट्रीटमेंट के ओवरऑल अच्छा सेटिस्फैक्ट्री है। सेटिस्फैक्ट्री है? कुछ बोलना चाहते हैं ट्रीटमेंट के बारे में? काफ़ी अच्छा है। हाँ,